बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काशी भाई आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है। इस वीडियो को बगैर स्किप किए वीडियो को एंड तक देखें। आज हम बनाएंगे रेड चिकन। रेड चिकन बनाना बहुत ही आसान है। इसको बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाते हैं आइए देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें। जो हमारे चैनल पर नए हैं काइंडली वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी नई वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगे। लाल मिर्च, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। अब इनको अच्छे तरीके से भूनेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालने का मकसद यही है कि जो हमने मसाले इसके अंदर डाले हैं वो अच्छे तरीके से पक जाएं, उनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। आप इनको मसालों को अच्छे तरीके से भूनेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा भुन चुका है और मसाले भी हमारे पक चुके हैं। अब इसके अंदर चिकन ऐड करेंगे और उसको भी अच्छे तरीके से पकाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर डालेंगे पानी ताकि हमारा चिकन भी गल जाए और हमारा चुकंदर भी गल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको मज़ीद 10 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन भी गल चुका है और चुकंदर भी गल चुका है। अब इसके अंदर धनिया डालेंगे और 2 से 4 हरी मिर्च ऐड करेंगे। 1 से 2 मिनट का दम लगाएंगे। ऊपर से थोड़ा सा खुश्क धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला ऊपर से डालने से खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आती है और बहुत ही जायका बनता है। अब इसको 1 से 2 मिनट का दम लगा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसकी आंच बिल्कुल हल्की कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह चिकन और चुकंदर बहुत ही ज़बरदस्त गल चुके भी हैं और पक चुके हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। आप इसको डिश आउट करेंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करें, दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। हमें दुआओं में याद रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। इसी के साथ काशिफ भाई को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।